मनीष भैया जैसन शेर न होई, मनीष भैया जैसन शेर न होई। बाबा के दरबार में हम कह रहे हैं, आज तो ये माइक पकड़ा के जब इंटरव्यू लेते हैं तो बढ़िया बढ़िया के घसीट देते हैं, मतलब हम अपना भाषा बोल रहे हैं, लपेट देते हैं। जिस दिन ये नेता बनेंगे तो क्या हाल होगा सब लोग का मुझे पता नहीं है। हाँ, बाकी हम चाहते हैं बाबा के दरबार में आप एक बार जरूर नेता बनिए और सब लोग का रक्षा करिए। बाबा का दरबार है, भोले बाबा का आशीर्वाद आप पे बने।